آداب ناظرین، میں ناز مرزا، عوام ٹی وی خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ڈالتے ہیں سب سے پہلے آج کی اہم سرخیوں پر ایک نظر۔ رکن اسمبلی کا مصروف ترین دن، مسلم علاقوں کا بھی انہوں نے جائزہ لیا۔ عدم صفائی، نالے اور کچرے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، جلد ہی مسائل حل ہوں گے، عوام کو تیقن دیا۔ گینگسٹر نعیم کے معاملے کی تحقیقات سی بی آئی کے حوالے کی جائے، اس میں کئی اہم قائدین شامل ہو سکتے ہیں، اس لیے شفاف تحقیقات لازمی۔ سی پی آئی قومی سیکرٹری کا ریاستی حکومت سے مطالبہ۔ تین طلاق کی تمامی مسلم خواتین حامی، محض چند خواتین کو ٹی وی پر لا کر اس کو غلط ثابت کرنے کی کوشش مناسب نہیں۔ فلم سٹار نغمہ کا احساس کے شریعت کی اتباع لازمی ہے۔ یورپ امریکی صدارتی انتخابات کو لے کر تذبذب کا شکار، پہلی سطح انتخابی مہم ڈونلڈ ٹرمپ کی مرحوم منت، ان کی کامیابی یورپ امریکہ تعلقات پر کیا اثر مرتب کرے گی، یورپ کے لیے اہم سوال۔ ناظرین، خبروں کے آغاز سے قبل سننے کی سعادت حاصل کریں گے ارشاد ربانی اور فرمان نبوی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑے مہربان نہایتی رحم والے ہیں۔ آپ ان کے معاملات میں خدا کی نازل کردہ وحی کے مطابق ہی حکم کیا کیجئے، ان کی خواہشوں کی تابع داری نہ کیجئے، اور ان سے ہوشیار رہیے کہ کہیں یہ آپ کو اللہ کے اتارے ہوئے کسی حکم سے ادھر ادھر نہ کرے۔ اگر یہ لوگ منہ پھیر لیں تو یقین کریں کہ اللہ کا ارادہ یہی ہے کہ انہیں ان کے بعض گناہوں کی سزا دے ہی ڈالے، اور اکثر لوگ نافرمانی ہوتے ہیں۔ کیا یہ لوگ پھر سے جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے بہتر فیصلے اور حکم کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ سورۃ المائدہ آیت 49-50۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب کریم کے نام سے شروع جو بڑے مہربان نہایت ہی رحم والے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی شخص کسی تکلیف کی وجہ سے جو اسے پہنچے موت کی تمنا قطعی نہ کرے، اگر وہ تمنا کرنے پر مجبور ہو ہی جائے تو اسے یوں دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ، جب تک میرے لیے زندگی بہتر ہے مجھے زندہ رکھ، اور جب موت میرے لیے بہتر ہو تو مجھے موت دے دے۔ حدیث مبارکہ بخاری، مسلم، احمد، ابو داؤد، نسائی، ترمذی اور ابن ماجہ۔ اب خبریں تفصیل سے۔ ریاستی وزیر کے ہاتھوں موضع سنگم میں متعدد ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد اور افتتاح انجام دیا گیا۔ انہوں نے پل کی تعمیر کے علاوہ بس شیلٹر کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد رکھا اور ایس سی کمیونٹی ہال کا افتتاح انجام دیا۔ ریاستی وزیر زراعت پوچا رام سری نواس ریڈی نے آج نصر الباد منڈل کے موضع سنگم میں متعدد ترقیاتی کام انجام دیے۔ ریاستی وزیر نے یہاں 1,30,00,000 کی لاگت سے پل کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد رکھا۔ بعد ازاں ریاستی وزیر نے 4,60,000 مالیت سے تعمیر کیے گئے ایس سی کمیونٹی ہال کا افتتاح انجام دیا، اور ساتھ ہی 4,00,000 کی لاگت سے بس شیلٹر کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوامی مسائل کی یکسوئی کے لیے ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ریاست تلنگانہ کی تیز رفتار ترقی کے لیے جامع منصوبہ بنایا گیا ہے، اور متعدد اسکیمات پر عمل آوری کرتے ہوئے عوام کی فلاح کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مشن کاکتیا کے تحت اثر نو گہرے اور چوڑے کیے گئے تالاب زرعی شعبے کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ جلد ہی ان ترقیاتی کاموں کے مثبت نتائج منظر عام پر آئیں گے اور عوام کو زبردست فائدہ حاصل ہوگا۔ اس پروگرام میں مقامی زیڈ پی ٹی سی کشن نائک، ایم پی پی مینا کے علاوہ چلکا سرینیواس اور پربھاکر ریڈی اور دیگر موجود تھے۔ ఈ వాకు అప్పాకు మధ్యన బోర్లతోనే పంటలు పండిస్తున్నా, దాని కాలువ లేదు. గోదావరి నది తీసుకొచ్చి నిజాంసార్ వేయబోతున్నా. మీ కాల కింద కూడా భూములు ఉన్నాయి కదా, ఈ సంవత్సరం ఏదో నీళ్ళు ఆలస్యంగా వచ్చినాయి పండయి. కానీ నిజాంసార్ ఆకట్టు కింద పరిస్థితి ఏముందంటే బోర్లు ఉన్న రైతులే నార్మల్ పోసుకుంటారు. رکن
असेंबली ने डिवीजन 26 और 28 का दौरा करते हुए बल्दी मसाइल का जायजा लिया। इन इलाकों में तरक्याती काम ना होने की वजह से अवाम को मसाइल दरपेश है। नालियों की अदम सफाई और कचरा भी मुसीबत बने हुए हैं। एमएलए ने तयखुन दिया के जल्द ही काम अंजाम दिए जाएंगे। रुकन असेंबली निजामाबाद अर्बन बीगाला गणेश गुप्ता ने मुस्लिम अखिलियती इलाकों का दौरा करते हुए अवामी मसाइल का जायजा लिया। रुकन असेंबली ने डिवीजन 26 और 28 का दौरा करते हुए नालियों की तबाही और कचरे की निकासी में बल्दी तसाहुल पर भी गौर किया और अवाम से मसाइल की समात की। इस मौके पर इनके हमरा मुकामी कारपोरेटर्स एजाज हुसैन और मुसेब के अलावा TRS कायदीन नवीद इकबाल, यासिन साबरी, हलीम खमर, मुजाहिद बब्बू, अकबर खान, सलाउद्दीन के अलावा डिप्टी मेयर एमए फहीम भी मौजूद थे। इस मौके पर रुकन असेंबली ने बताया कि वो रोजाना ही किसी न किसी डिवीजन का दौरा करते हुए अवामी मसाइल का जायजा ले रहे हैं ताकि इन मसाइल की यकसुई करवाई जाए। उन्होंने कहा कि मुस्लिम इलाके बिलखसूस मसाइल से दो चार है। उन्होंने तयखुन दिया कि वो ज़ाती दिलचस्पी से इन मसाइल की यकसुई करवाएंगे। रुकन असेंबली ने बताया कि पानी की निकासी के लिए नालियों की सफाई व मरम्मत करवाई जा रही है और दीगर बुनियादी सहूलतों की फरहमी पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने कहा कि इस शहर को खूबसूरत बनाने का वादा वो ज़रूर पूरा करेंगे। డివిజన్లో మేము తిరగడం జరిగింది. అహ్మద్పుర కాలనీలో ఎక్కడెక్కడ డ్రైనేజ్ సమస్యలు ఉన్నాయి, మరి ఎక్కడెక్కడ రోడ్ సమస్యలు ఉన్నాయి, అవన్నీ కూడా చూడాలనే ఉద్దేశంతో ఇక్కడ కొన్ని డ్రైనేజ్ సమస్యలు గుర్తించాం. మరి ఇంతకుముందు ఫండ్స్ శాంక్షన్ అయినాయి, అవి సగంలోనే ఎందుకు ఆగిపోయినాయి అని చెప్పేసి మేము ఆరాధిస్తాం. అధికారులను కూడా వెంటనే దాన్ని రెక్టిఫై చేయాలి, ఆ స్లోప్ కూడా సరిగా లేవని చెప్పేసి మేము గుర్తించాం. ఇంకా కొన్ని కొన్ని ప్రాంతాల్లో ఒక క్లిష్ట పరిస్థితిలో ఉన్నటువంటి డ్రైనేజ్ ఇంతకుముందు సమస్యాత్మకంగా ఉన్నటువంటి T54 కెనాల్ని కూడా తప్పకుండా మేము రెక్టిఫై చేస్తామని స్థానికులు. అఖిలియతీ ఇలాఖోం మే వహా జీ జో శానిటేషన్ సిస్టమ్ ఔర్ మున్సిపాలిటీకే జో ప్రాబ్లమ్స్ హై ఉస్కో దేఖ్నే కే లియే పైదల్ దౌరా కర్తే హువే ముఖ్తలిఫ్ 25 నంబర్ డివిజన్ ఔర్ 26 నంబర్ డివిజన్ మే కరీబ్ సే మైనా కియా. మైకోమే బల్దియా కే ములాజమీన్ కే సాథ్ హమ్ ఉన్కే పహలే తో షుక్ర గుజార్ హై कि उन्होंने अपनी खसूसी तवज्जो के जरिए सैनिटेशन से बुरा हाल है मुस्लिम इलाकों में देखते हुए उन्होंने दौरा किया और बहुत जल्द उसके जिस दौरे के नतज आपके सामने आएंगे. उन्होंने मुकामी जो है कमिश्नर और सैनिटेशन से रिलेटेड इंजीनियरिंग सेक्शन को ज़रूरी हिदायत भी दी ताकि जो है जल्द अज जल्द बल्दी भी मसाइल की एक्सीवी हो सके. बैतुलमान में मुनक़िदा तकरीब में रुकन असेंबली ने शिरकत की. तरबियत याफ्ता तालिबात में असनादात की तकसीम अमल में लाई. उन्होंने कहा कि 48 साल से की जाने वाली इदारे की खिदमत नाकाबिले नज़रअंदाज है. रुकन असेंबली बीगाला गणेश गुप्ता ने आज इंतहाई मसरूफ तरीन दिन गुजारा. उन्होंने आटो नगर में वाक़ बैतुलमाल सेंटर का दौरा करते हुए इस इदारे की तरबियत याफ्ता तालिबात में इसनादात तकसीम किए. इस मौके पर बैतुलमाल जुम्मेदारान हसनुल्ला, शेर अली शाह, जफर यहिया और अहमद खादरी की जानिब से इस्तकबाल किया गया. रुकन असेंबली के हमरा मुकामी कारपोरेटर मीर परवेज अली, रुकन जिला प्लानिंग कमेटी व कारपोरेटर मोहम्मद शकील अहमद के अलावा TRS कायदीन नवीद इकबाल, यासिन साबरी, तारिक अंसारी, सैयद मिस्किन, मुजाहिद अली बब्बू, अकबर खान, सलाउद्दीन के अलावा डिप्टी मेयर एमए फहीम भी मौजूद थे. इस मौके पर जफर यहिया ने बैतुलमाल की कारकर्दगी पर रोशनी डालते हुए बताया कि यह इदारा 48 साल से बेलोस फलाही खिदमत अंजाम देता आ रहा है और अब तक कई लड़कियों को टेलरिंग की तरबियत देते हुए खुद कफील बनाने में अहम रोल अंजाम दे चुका है. इसके अलावा इदारे की जानिब से शादियों के मौके पर भी गरीब व नादा लड़कियों की माली इमदाद की जाती है. रुकन असेंबली ने बैतुलमाल की कारकर्दगी की ज़बरदस्त सताइश की और कहा कि 48 साल से बेतुकान बगैर किसी मफाद की खिदमत अंजाम देते आना इंतहाई काबिल सताइश इकदाम है. उन्होंने कहा कि जो काम हुकूमत की जानिब से अंजाम नहीं पाते वैसे काम ऐसे इदारे कर गुजरते हैं. उन्होंने कहा कि हज़ारों लड़कियों को फनी तरबियत फराहम करते हुए उन्हें खुद कफील बनाना नाकाबिले नज़रअंदाज कारनामा है. उन्होंने कहा कि मैं निज़ामाबाद की अवाम की जानिब से इदारे से इनकी खिदमत पर इजहार तशक्कुर करता हूँ. बादीजां रुकन असेंबली ने टेलरिंग सेंटर और एम्ब्रॉयडरी सेंटर्स का भी जायजा लिया और यहां पर टेलरिंग व एम्ब्रॉयडरी की तरबियत हासिल करने वाली तालिबात के तैयार करदा मलबूसात का भी बगौर मुशाहिदा किया. इस मौके पर तरबियत हासिल कर चुकी तालिबात में इसनादात की तकसीम अमल में लाई गई. और मुझे जब इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया थे मैं जानने की कोशिश किया
और यहाँ पे आने के बाद काफी सारे सब लोगों से मैंने सुना, 48 साल पहले इस ऑर्गेनाइजेशन चालू हो गया है और आप लोगों की सेवा कर रहे हैं। पैसे तो इस शहर में, इस दुनिया में, इस राष्ट्र में, इस देश में बहुत लोगों के पास है, लेकिन सोचता कौन है कि मैं गरीब के लिए कुछ करूँ? कितना लोग सोचता है ये क्वेश्चन है, और काफी लोग सोचते हैं कि ये देश हमको क्या दिया है, ये दुनिया हमको क्या दिया है, और कितने लोग सोचते हैं कि हम इस दुनिया के देश के लिए हमने क्या किया। कोई मुमकिन है कि हर एक गवर्नमेंट करे? ये नामुमकिन है। तो एनजीओ क्यों आए? सेवा करने आए हैं, जिनको गवर्नमेंट के फैसिलिटीज नहीं मिलते हैं वो लोग एनजीओ के पास जाते हैं, तो उनका सेवा लेते हैं, जिनके कदमों में कई ताज पड़े रहते हैं। मैं सबसे पहले जनाब गणेश गुप्ता साहब का शुक्रगुजार हूँ कि वो हमारी दावत पर यहाँ तशरीफ लाए। वैसे तो आपका दिल अवामी खिदमत के लिए धड़कता है, हर रोज कहीं ना कहीं आप कोई ना कोई प्रोग्रामों में बिजी होकर अपने जो है इंटेलेक्चुअलिटी के जरिए, अपनी कोशिश के जरिए निजामाबाद अर्बन को शहर के खूबसूरत शहरों में लेकर जा रहे हैं। तो हम जैसे लोग जो पार्टी में मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हैं, हमारी भी ये ख्वाहिश होती है कि आपका ज्यादा से ज्यादा फायदा हम उठाए, हमारी कौम उठाए, हमारी कौम के बिलखुसूस बच्चियां उठाएं। मैं इस मौके पर आपका फिर एक बार शुक्रिया अदा करता हूँ। जैसे सभी लोगों ने आपसे गुजारिश की कि आपके पास दरिया देवी है, आप बहुत से पैसे ऐसे जगहों पे लगाकर आप अपना फर्ज निभाना चाहते हैं, तो हमारी अदबन आपसे गुजारिश है, हम मुसलमान मेहमान नवाज कौम है, हम अपने सर पर कोई कारिश से भी सर से हटा देता है हम जिंदगी भर उनका एहसान नहीं होते। हमें इसमें कोई शक नहीं कि तादाद में हम कमजोर है, कम है, लेकिन आपकी इमदाद के हम मुस्तहिल है। हम चाहते हैं कि आपका दिया हुआ हमारे लिए एक रुपए का फंड भी हमारे लिए बरसों तक याद रखने वाला होगा। हम इस मौके पर हम भाई बहन आपसे बड़े भाई की हैसियत से आपसे गुजारिश करते हैं कि इस बैतुल माल को जरूर आपकी कॉन्स्टेंसी डेवलपमेंट फंड से। डिवीजन 5 का रुकन असेंबली ने दौरा किया और अवाम से गुफ्तगू करते हुए मसाइल से आगही हासिल की और तय खुन दिया के वो मुमकिन सहूलतों की फराहमी के इकदामात करेंगे। रुकन असेंबली बीगाला गणेश गुप्ता ने डिवीजन 5 इल्लामा गुट्टे का दौरा करते हुए अवामी मसाइल की समाअत की और बल्दी कारकर्दगी का जायजा लिया। अवाम ने उनको दरपेश मुश्किलात से MLA को वाकिफ करवाया, बिलखसूस इन इलाकों में मौसर पानी की सरबराई की अवाम ने ख्वाहिश की, जिस पर MLA ने कहा कि वो मुमकिन तौर पर इकदाम करेंगे और अवाम को किसी किस्म की परेशानी ना हो, इसके लिए वो बल्दी अहदेदारों को तेज़ रफ्तार काम अंजाम देने की हिदायत करेंगे। उन्होंने इस अज़्म का इजहार किया कि शहर को गंदगी और कचरे से नजात दिलाने के लिए मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। उन्होंने पानी की मौसर सरबराई का भी तयक़ुन दिया। इस मौके पर इनकी हमरा मेयर बल्दिया आकुला सुजाता, मुखामी कॉर्पोरेटर और TRS कायदीन मौजूद थे। मरी रोजु 5వ డివిజన్ లో ఎల్లమగుట్ట ప్రాంతంలో పర్యటిస్తా ఉన్నాం। ఇక్కడ ఉన్నటువంటి స్థానికులకు అదే విధంగా కార్పొరేటర్ కి కార్పొరేటర్ కావచ్చు అధికారులను తీసుకొని నగర మేయర్ గారు మరి అందరు కలిసి మేము ఇక్కడ పాదయాత్ర తిరుగుతా ఉన్నాం। ఇక్కడ ఉన్నటువంటి సమస్యలు ఏంది, డ్రైనేజ్ సమస్య కావచ్చు, నీటి సమస్య కావచ్చు, అదే విధంగా ప్రభుత్వం నుంచి మీకు ఎలాంటి పథకాలు అందుతా ఉన్నాయి, మరి సంతృప్తికరంగా ఉన్నారా, లేకపోతే ఏమైనా సమస్యలు ఉన్నారా అనే ఉద్దేశంతో మేము తిరుగుతా ఉన్నాం। మరి ఉదయం నుంచి చేసినటువంటి పర్యటనలో ఇక్కడ ఒక ఎత్తైనటువంటి ప్రాంతంలో 50 నుంచి 60 నివాస గృహాలు ఉన్నాయి, అక్కడ నీళ్లు అందడం లేదు, మేము మోటార్లు పెట్టుకొని లాగాల్సినటువంటి పరిస్థితి అని చెప్తే మరి ఇక్కడ ఉన్నటువంటి ఇంజనీరింగ్ విభాగం అధికారులను కోరినాం। అక్కడ పైన ఒక ఓవర్హెడ్ ట్యాంక్ కట్టాలి, కట్టినట్టయితే ఆ ప్రాంతం అంతా కూడా ఎలాంటి ఇబ్బంది లేకుండా నీళ్లు వచ్చేటటువంటి పరిస్థితి ఉంటుందని చెప్పేసి వారిని కోరడం జరిగింది। कोट गली में वाक़े गर्ल्स कॉलेज व स्कूल में बोर पंप और मिनरल वाटर प्लांट की तंसीब अमल में आई। रुकन असेंबली ने इसका इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर तालिबात की जानिब से रुकन असेंबली का वालेहाना इस्तकबाल किया गया। बीगाला गणेश गुप्ता रुकन असेंबली निजामाबाद ने आज कोट गली में वाक़े गर्ल्स जूनियर कॉलेज का दौरा करते हुए वहाँ पर बोर पंप और मिनरल वाटर प्लांट का इफ्तिताह अंजाम दिया। ये शहर का सबसे कदीम स्कूल वो कॉलेज है जो कि लड़कियों के लिए मखसूस है। इस स्कूल वो कॉलेज में सैकड़ों तालिबात जेर तालीम है।
جو کہ دور دراز کے علاقوں اور معزز سے علم کے حصول کی خاطر آتی ہے۔ اس اسکول کی قدیم عمارت تمام تر سہولتوں سے محروم ہے، بالخصوص اس کالج میں طالبات کو پینے اور استعمال کرنے کے لیے پانی کی سہولت حاصل نہیں تھی، جس کی وجہ سے طالبات شدید ترین مشکلات سے دوچار تھی۔ رکن اسمبلی نے شخصی دلچسپی لیتے ہوئے اس اسکول میں بور پمپ کی تنصیب کروائی اور منرل واٹر پلانٹ بھی نصب کروایا۔ رکن اسمبلی کا یہاں پر طالبات نے والیہانہ استقبال کیا اور ان سے اظہار تشکر کیا۔ رکن اسمبلی نے اس موقع پر نمائندگی کرنے والی طالبات کو طے خون دیا کہ وہ جلد ہی اس اسکول اور کالج میں اثر نو بیت الخلاء تعمیر کروائیں گے اور ہر ممکن سہولت کی فراہمی کے اقدامات کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں طالبات سے وعدہ کر رہا ہوں کہ ان کے مسائل کو شخصی دلچسپی سے حل کروں گا۔ کالج جونیئر کالج سمبندھی نابارڈ ندل تو 97 لکھ روپئے ندل تو مر اکڑ کالج کٹن کوسم اکڑ پرانتوں ایکسٹینشن چیز کوسم بھومی پوجا چیز جرگی مر اکڑ پرنسپال گار پرکار 800 مند ودیارتھ یہ کالج مری کالوں پربھت کالج 800 ودیارتھے آشاماش کا ఇక్కడ ఇంగ్లీష్ మీడియం, తెలుగు మీడియం, ఉర్దూ మీడియం అన్నీ కూడా ఇక్కడ ఉన్నాయి. ఎంపీసీ, సిఈసి, హెచ్ఈసి, బైపీసీ ఉన్నాయని కూడా వీరు చెప్తున్నారు. మరి చాలా బ్రహ్మాండంగా విద్యార్థులకి వీరు చదువు చెప్తున్నారు కాబట్టి ఇంత పెద్ద ఎత్తున విద్యార్థులు ఇక్కడ ఉండడం, మరి నా చేతుల మీదుగా భూమి పూజ చేయడం, నిధులు కూడా రెడీగా ఉన్నాయి కాబట్టి మరి అతి త్వరలో పనులు పూర్తి చేయాలని చెప్పేసి అధికారులను మేము కోరుతా ఉన్నాం. بانسواڑے کو ضلع کا درجہ دیا جائے، نصر اللہ آباد اور پیرکور کو ضلع نظام آباد میں شامل کیا جائے، ریاستی حکومت تمام محاذوں پر ناکام ہو چکی ہے۔ کانگریس کے زبردست اجلاس سے خطاب کے دوران قائدین کی ریاستی حکومت پر شدید تنقید۔ کانگریس پارٹی کا ایک اہم اجلاس بیرکور منڈل کے موضع تیماپور میں منعقد ہوا، جس میں صدر ضلع کانگریس طاہر بن حمدان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ انہوں نے اس اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مقامی عوام کے مطالبے کی تائید کی اور کہا کہ منڈل نصر آباد اور بیرکور کو نظام آباد ضلع میں شامل کیا جائے اور ساتھ ہی بانسواڑا کو ضلع کا درجہ دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت تمام محاذوں پر ناکام ہو چکی ہے اور عوامی سرمایہ کا ناحق استعمال کرتے ہوئے حقیقی ترقیاتی کاموں پر توجہ نہیں دے رہی ہے۔ محض سطحی کام انجام دیتے ہوئے ریاستی حکومت عوام کی توجہ اہم مسائل سے ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ٹی آر ایس حکومت اب تک بھی اپنے انتخابی وعدوں کی تکمیل کرنے سے قاصر ہے، جس سے عوام میں حکومت کے لیے ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ اس اجلاس میں سابق ایم ایل سی وینکٹ رام ریڈی کے علاوہ کانگریسی قائدین سری نواس یادو، کشور یادو اور دیگر موجود تھے۔ ఈ ప్రభుత్వం ఉండేది ఇంకా సంవత్సరమా రెండు సంవత్సరాల మధ్యలోనే పోతుందా భగవంతుడి తెలియాలి. కానీ మన అందరం ఈ సమావేశం ఏదైతే బీర్కూర్ నసరుల్లాబాద్ నూతన మండల కాంగ్రెస్ పార్టీ కార్యకర్తలుగా అదేవిధంగా వేదిక మీద ఉన్నటువంటి పెద్దల సమక్షంలో ఆ తీర్మానాలు మనమందరం ముక్త కంఠంతో ఆమోదిస్తున్నాం. ناظرین اب دیکھیں گے ریاستی، قومی اور عالمی منظرنامہ۔ سیکرٹریٹ کی نئی عمارتوں کی تعمیر حیرت انگیز، عوامی سرمایہ برباد ہوگا، عوام ہی کے سی آر کا محاسبہ کرے گی۔ کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی کی سی ایم پر تنقید۔ سابق ریاستی وزیر اور کانگریس رکن اسمبلی کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی نے ریاستی وزیر اعلی کے سی آر کو شدید ہدف تنقید بناتے ہوئے کہا کہ واسطوں کے نام پر نئی سیکرٹریٹ عمارت کی تعمیر کرنا حیرت انگیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ اچھی خاصی عمارتوں کو چھوڑ کر نئی عمارتوں کی تعمیر تغلق کا طریقہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی عوام خاموشی سے اس بات کا جائزہ لے رہی ہے اور اس کے نتائج آئندہ سامنے آئیں گے۔ اس موقع پر ریتو بھکشا کے معاملے میں جے ای سی ریاستی کنوینر کوندنڈا رام کی انہوں نے حمایت کا اعلان کیا۔ ایس آئی ٹی نے اپنی تحقیقاتی رپورٹ عدالت میں پیش کر دی، کئی سیاسی قائدین اور پولیس ملازمین کے نام بھی سامنے آئے ہیں۔ گینگسٹر نعیم کے معاملات کی تحقیقات کرنے والی ایس آئی ٹی ٹیم نے کئی گواہوں کے بیانات پر مشتمل رپورٹ عدالت میں داخل کی ہے۔ سمجھا جا رہا ہے کہ اس میں چند سیاسی قائدین کے علاوہ بعض پولیس عہدیداروں کے نام بھی شامل ہیں۔ اس لسٹ میں ٹی آر ایس قائد نینی ودیا ساگر راؤ کے علاوہ پولیس عہدیدار سائی منوہر، وٹاپتی سرینواس، رویندر ریڈی اور سرینواس راؤ کا نام بھی سامنے آیا ہے۔ اس معاملے میں سی پی آئی قائد
नारायणा ने मुतालबा किया कि इस मामले की तहकीकात SIT के बजाय CBI के हवाले करते हुए असरनो करवाई जाए। CPI कौमी सेक्रेटरी ने नई मामलात की CBI तहकीकात का मुतालबा किया और कहा कि अहम कायदीन के नाम सामने आ रहे हैं, इनको बचाने की कोशिश की जा सकती है। CPI के कौमी सेक्रेटरी नारायणा ने मुतालबा किया कि गैंगस्टर नईम के मामले की तहकीकात CBI के जरिए करवाई जाए। उन्होंने कहा कि इस मामले में कई अहम सियासी कायदीन के नाम सामने आ रहे हैं जिनके नईम के साथ करीबी रवाबित थे। CPI कायद ने इल्जाम आयद किया कि TRS हुकूमत इस मामले को CBI के हवाले इसलिए नहीं कर रही है कि क्योंकि कई अहम सियासी कायदीन इस मामले में मुलविस हैं। नारायणा ने मजीद इल्जाम आयद किया कि BJP के कौमी सदर उमित शाह के दुश्मनों का सफाया भी नईम गैंग के हाथों ही करवाया गया है। हिंदुत्व और हिंदुइज्म के नाम पर वोट मांगना कहां तक दुरुस्त, सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले का असरनो जायजा लेगी। मजहब के नाम पर इस्तेहसान नामुनासिब, सुप्रीम कोर्ट का मौकूफ। हिंदुत्व और हिंदुइज्म के नाम पर वोट मांगने की इजाज़त दो दहे कबल सुप्रीम कोर्ट ने फराहम की थी। एक दरख्वास्त के जवाब में फैसला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि हिंदुत्व और हिंदुइज्म कोई मजहब नहीं बल्कि तरीक़ा जिंदगी है, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट खुद ही अपने फैसले का तफसीली जायजा लेने की तैयारी कर रहा है ताकि मजहब के नाम पर इंतखाबात में वोट मांगते हुए मजहबी जज्बात का इस्तेहसाल न किया जा सके। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस TS ठक्कर की क़यादत में 7 रुकनी बेंच इस मामले की सुनवाई मंगल के दिन से करेगी। 3 तलाक शरीयत का हिस्सा, हर मुस्लिम खातून इसकी पाबंद। चंद एक खवातीन को TV पर लाने से उसकी हुर्मत मुतासिर नहीं होती। मुस्लिम अक्सरियत 3 तलाक के हक में है, फिल्म स्टार नगमा का बयान। 3 तलाक का मामला हालिया अरसे में मौजूए बहस बना हुआ है। मरकजी हुकूमत की हिमायत या मुखालिफत का माहौल गर्म है। चंद एक मुसलमानों को छोड़कर मुसलमानों की बड़ी अक्सरियत इसको शरीयत इस्लामी में मदाखलत करार दे रही है। इस मामले में बलखसूस आज़ाद ख्याल खवातीन की राय को तरजीह दी जा रही है, लेकिन बाज़ आज़ाद ख्याल खवातीन भी 3 तलाक के मामले में शरीयत को ही हुर्फ़े आखिर करार दे रही है। इन खवातीन में से एक फिल्म स्टार नगमा भी है। कांग्रेसी लीडर व अदाकारा नगमा ने कहा कि सारी खवातीन 3 तलाक की मुखालिफ है, ऐसा सही नहीं है, बल्कि सिर्फ चंद एक खवातीन हैं जिन्हें TV पर लाकर इस मामले को उछाला जा रहा है। उन्होंने कहा कि वो 3 तलाक की हामी है क्योंकि ये कानून कुदरत का मामला है। हिंदुस्तानी फौज दुनिया की किसी फौज से कम नहीं, उसका मुजाहरा इसराइल से भी बेहतर, वजीर आजम ने हिंदुस्तानी फौज की सताइश की। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तानी फौज के सर्जिकल स्ट्राइक का मौजवाना इसराइल की खसूसी मुहिमात से किया और कहा कि हिंदुस्तानी फोर्सेस ने बता दिया कि वो दुनिया की किसी भी फौज से कम नहीं है। मोदी ने कहा कि आज मुल्क में फौज की सलाहियतों पर सवाल उठाने की जरूरत की जा रही है। उन्होंने कहा कि पहले हम सुना करते थे कि इसराइल ने ये किया है, इसराइल ने वो किया है, लेकिन हिंदुस्तानी फोर्सेस ने सर्जिकल स्ट्राइक से ये साबित कर दिया कि वो किसी से कम नहीं है। मैं दानिश्वर नहीं हूं, मगर समझता हूं कि कौमी विकार और सलामती से बढ़कर फनकार नहीं होता, मुकेश अंबानी का 2 टोक बयान। कहा कि मुल्क के विकार को तरजीह देना हर शहरी के लिए जरूरी है। रिलायंस ग्रुप के सरबराह मुकेश अंबानी ने कहा कि वो दानिश्वर नहीं हैं और वो नहीं जानते कि पाकिस्तानी फनकारों के साथ मोहब्बत का रवैया अपनाया जाए तो इसके क्या असरात मुरतब होंगे। उन्होंने 2 टोक अंदाज में कहा कि मुल्क का विकार वो अजमत और बका वो सलामती अहमियत रखते हैं, न के फनकारी और तहजीब। उन्होंने कहा कि तमाम हिंदुस्तानियों की भी यही तरजीह होनी चाहिए कि मुल्क के विकार और सलामती से बढ़कर कोई शय या कोई हस्ती अहम नहीं होती। ABVP से टकराव के बाद जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म गायब हो गया, मुख्तलिफ शकूक व शुबात का इजहार, मामला तश्वीश और तनाव का शिकार बन गया। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म नजीम अहमद की पुरसरार गुमशुदगी तश्वीश और तनाव का सबब बन रही है। हफ्ते की रात चंद साथी तलबा के साथ बहस और तकरार और तलखी के बाद से वो गायब हो चुके हैं। इतला के मुताबिक हॉस्टल में इसके इंतखाबात के मौके पर ABVP कारकुनों की तशहीरी मुहिम के दौरान ABVP तलबा और नजीब अहमद में झगड़ा हो गया था और ABVP कारकुनों ने नजीब अहमद की मदद करने वाले वार्डन समेत दीगर तलबा पर हमला करते हुए उन्हें जदोकोप किया था। पाकिस्तानी इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को नोटिस जारी की, नाअहली का मुकदमा दर्ज, हाजिर न होने पर एक तरफा फैसला सुनाकर नाअहल करार देने का इंतबाह दिया।
पाकिस्तानी इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान की अहम अपोजिशन जमात तहरीक इंसाफ पार्टी के सरबराह इमरान खान को एक नोटिस जारी करते हुए हिदायत दी कि वो बाज़ाते खुद 2 नवंबर को इलेक्शन कमीशन के रूबरू हाजिर रहें। कौमी असम्बली पाकिस्तान के स्पीकर ने इलेक्शन कमीशन को इमरान खान को नाहल करार देने की सिफारिश करते हुए मकतूब रवाना किया था, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने यह नोटिस जारी करते हुए हाजिर होने का उन्हें हुक्म दिया और साथ ही ये भी इंतबाह दिया कि अगर इमरान खान कमीशन के रूबरू हाजिर न हुए तो फिर कमीशन अपना फैसला एक तरफा सुना देगा। वाज़ह रहे कि बरसर इख्तदार जमात के 6 कौमी अराकीन ने इमरान खान को कौमी असम्बली की रुकनियत से नाहल करार देने की अपील करते हुए स्पीकर को दरख्वास्त पेश की थी। अमरीकी इंतखाबात को लेकर यूरोप में तश्वीश की लहर देखी जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप के सतही बयानात यूरोप की तश्वीश का अहम सबब, मुस्तकबिल में अमरीका से ताल्लुकात का मसला दरपेश है। यूरोप को हमेशा ही अमरीकी सदारती इंतखाबात में दिलचस्पी रही है। यूरोप के लिए अमरीका के साथ बेहतर ताल्लुकात इंतहाई अहमियत के हामिल माने जाते हैं, लेकिन इस बार सदारती इंतखाबात ने एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर दी है। अमरीका की तारीख में पहली बार इंतखाबी मुहिम इंतहाई गैर मियारी व सतही अंदाज में चलाई जा रही है, जिसको दुनिया हैरत व इस्तेजाब की नज़र से देख रही है और यूरोप भी इस इंतखाबी मुहिम और तशहीर को दिलचस्पी और तजब्जुब से देख रहा है और ये फैसला करने की कोशिश कर रहा है कि किस उम्मीदवार की कामयाबी से इनके ताल्लुकात की बेहतरी बरकरार रहेगी। रिपब्लिकन पार्टी के सरबराह डोनाल्ड ट्रंप अपनी सतही इंतखाबी मुहिम में इतना आगे जा चुके हैं कि जहां से इनके किरदार का एक अलग ही रंग झलकने लगा है, जिससे यूरोपीय हलका तश्वीश का शिकार बना हुआ है और मुस्तकबिल में ट्रंप की कामयाबी से अमरीका से इनके ताल्लुकात में दलाल के खदशात मंडला रहे हैं। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। रुकन असेंबली का मसरूफ तरीन दिन, मुस्लिम इलाकों का भी उन्होंने जायजा लिया। अदम सफाई, नाले और कचरे की सूरत हाल पर तश्वीश का इजहार, जल्द ही मसाइल हल होंगे, अवाम को तयखुन दिया। गैंगस्टर नईम के मामले की तहकीकात सीबीआई के हवाले की जाए, इसमें कई अहम कायदीन शामिल हो सकते हैं, इसलिए शफाफ तहकीकात लाजमी। सीपीआई कौमी सेक्रेटरी का रियासती हुकूमत से मुतालबा। तीन तलाक की तमामी मुस्लिम खवातीन हामी, महज चंद खवातीन को टीवी पर लाकर इसको गलत साबित करने की कोशिश मुनासिब नहीं। फिल्म स्टार नगमा का एहसास के शरीयत की इत्तेबा लाजमी है। यूरोप अमरीकी सदारती इंतखाबात को लेकर तजब्जुब का शिकार, पहली सतह इंतखाबी मुहिम डोनाल्ड ट्रंप की मरहूम मिन्नत, इनकी कामयाबी यूरोप अमरीका ताल्लुकात पर क्या असर मुरतब करेगी, यूरोप के लिए अहम सवाल। खबरें इतनी ही, नई खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।